हेलो एवरीवन, क्या आपको पिज्जा पसंद है? आजकल हर एक व्यक्ति को पिज्जा, पास्ता वगैरह बहुत पसंद है और हम जानते हैं कि पिज्जा माइक्रोवेव में बनाया जाता है, लेकिन कभी सोचा है कि माइक्रोवेव का आविष्कार किसने किया, इसके पीछे क्या कहानी है? आइए जानते हैं। माइक्रोवेव का आविष्कार 1945 में रेथियन इंजीनियर पर्सी स्पेंसर द्वारा किया गया था, जैसा कि खाद्य पदार्थों के उपचार की विधि के लिए उनके पेटेंट द्वारा प्रमाणित है। 1947 में रेथियन ने पहला कमर्शियली रूप से उपलब्ध माइक्रोवेव ओवन रेड रेंज जारी किया। रेथियन के अनुसार उनकी कीमत $2000 और $3000 के बीच थी और उन्हें रेफ्रिजरेटर के आकार की अलमारियां में संग्रहित किया गया था।